up everybody, it's your boy Uzi and back at it again with a new video. Hey, what's up Mr. Ji? फाइनली गाइस, जैसे कि आप देख सकते हैं हमारा जिम का इवेंट आ चुका है। तो अभी डंबल खोलने जा रहे हैं, देखते हैं क्या निकलता है क्या नहीं निकलता है। ओके फ्रेंड, तो देख सकते हो तो हमारा आ चुका है। ये रहा हमारा रॉड। तो इसको भी खोलते हैं। वेट भी अच्छा है इसका, देख सकते हो आप। बाकी ये डंबल वाला है, आप देख सकते हो। ये 2 पीस है। और फाइनली एक ही हमारी प्लेट है जो 1-2 किलो की है। तो 4 प्लेट है आपके सामने जो 8 किलो की है, 2 प्लेट की। और ये देखते हैं इसमें क्या है। तो ये पंप करने वाला है और ये कुंडी लगाने वाली, जैसे कि इसमें इस टाइप से लगेगा। तो अभी हम लोग सेट करके देखते हैं। भाई गर्मी बहुत लग रही है, लेकिन अपना सामान तैयार है दिखाई देने के, आप ये देख सकते हैं। तो प्लेट मैंने दोनों लगा दिया है। तो अभी 4 किलो ही है और एक डंबल है। तो डंबल देख सकते हो आप। तो अभी एक नहीं सेट किए हैं, क्यों? एक प्लेट ये है, तो इसको निकालने के बाद ये लगेगा। तो ऐसे ही है। बाकी गलत भी एक तो कोई काम का है नहीं। और ये दिया है, समझ सकते हो। और कुछ है नहीं इसमें, ये कहीं क्या है। और ये लगाने के लिए इसकी कुंडी है। कुंडी लग नहीं रहा है, तो कुंडी लग नहीं रहा है, पता नहीं इसमें क्यों नहीं लग रहा है। एक से एक है यार। बाकी जो सामान है आपके साथ सही सलामत आया है। क्वालिटी अच्छी है दोनों की। और आप लोग को अगर कुछ ऑर्डर करवाना है तो आप लोग कमेंट करो किस चीज़ से बनाएं। और वीडियो कैसी लगी बताना, लाइक करें, सब्सक्राइब करें, शेयर करें और बॉडी बनाते रहें जो कि मेरी अभी है नहीं।